والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا آمنوا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال تعالى: وهو معكم أينما كنتم. وقال تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. چمی گویم مسلمانم ملرزم، چمی گویم مسلمانم ملرزم، کہ دانم مشکلات لا الہ را. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. میرے محترم بزرگوں، عزیز دوستو، دینی اسلامی بھائیوں، اللہ رب العالمین نے اپنے فضل و کرم سے ہم کو مسلمان بنایا. اللہ رب العالمین نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں مکمل انسان بنایا، کوئی کمی نہیں رکھی، نہ آنکھ میں، نہ منہ میں، نہ ہاتھ میں، نہ پاؤں میں، نہ دل میں، نہ گردوں میں، جتنے بھی اعضاء جوارح ہیں اس میں کوئی کمی نہیں رکھی. پھر اللہ رب العالمین نے ہم کو رمضان المبارک کا مہینہ عطا کر دیا. اس مبارک مہینے میں اللہ رب العالمین نے پہلا عشرہ رحمت کا بھی عطا کیا، دوسرا عشرہ مغفرت کا عطا کیا، اور تیسرا عشرہ اللہ رب العالمین نے جہنم سے خلاصی والا بھی اکثر حصہ عطا کر دیا. اور پھر ان عشروں میں اللہ رب العالمین نے ہم کو طاق راتوں میں کچھ نہ کچھ عبادت کرنے کا موقع عطا کیا، اور ان طاق راتوں میں ایک طاق رات آج کی ہے جو 27ویں ہے. اس طاق رات میں ہم سب جمع ہوئے ہیں کہ کوئی پیغام لے کے جائیں، پورے سال کا ایک جذبہ لے کے جائیں، اپنے کلیجے کے اندر جو ایمان کی چنگاری ہے اس کو شعلے جوالا بنا دیں، اور اس کے لیے جن آیات کا انتخاب کیا گیا ہے، ان آیات میں اللہ رب العالمین نے ہم کو چند باتوں کی طرف متوجہ کیا ہے. وہ باتیں یوں سمجھ لیجئے: کلمہ لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، اور حفاظت دین. لا الہ الا اللہ، اس میں ہم کو کیا پیغام دیا گیا ہے؟ محمد الرسول اللہ کا تقاضا کیا ہے؟ اور لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ کی حفاظت قبر تک کیسے کرنی، اور اپنی نسل کو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پر قائم رکھنا، اور ان کے ایمان کو بھی قبر تک محفوظ کر کے جانا، ہر زمانے کا ایک تقاضا ہوتا ہے، اور اس زمانے کا شدید ترین تقاضا اپنے ایمان کی حفاظت ہے. اور ایمان کی حفاظت اس وقت ہوگی جب ہم لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کے پیغام کو سمجھ لیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ خاتم النبیین ہیں، پہلا پیغام جو آپ نے بیان فرمایا ہے اور جو پیغام اپنی امت کو دیا ہے اور جس کا مطالبہ قیامت تک کے لیے ہے، وہ یہی ہے کہ یا ایها الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگو، اگر تم دنیاوی کامیابی چاہتے ہو، اخروی کامیابی چاہتے ہو، تو تم لا الہ الا اللہ دل و جان سے مان لو، محمد الرسول اللہ کو دل و جان سے مان لو، تو تم فلاح پا جاؤ گے دنیا میں بھی اور آخرت میں. لا الہ الا اللہ یہ صرف کلمہ نہیں ہے، جس نے اس کی حقیقت کو سمجھا تو اس نے بے ساختہ کہا چومی گویم مسلمانم ملرزم، کہ جب میں یہ کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں، یعنی میں کلمہ گو مسلمان ہوں، تو میں لرزنے لگتا ہوں کہ دانم مشکلات لا الہ را، کیونکہ مجھے لا الہ اللہ کے تقاضوں کا پتہ ہے. یہ ایک پیغام ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا، تو وہ لوگ جو آپ کو صادق کہتے تھے، وہ لوگ جو آپ کو امین کہتے تھے، وہ لوگ جو آپ سے محبت کرتے تھے، وہ لوگ جن کے آپ آنکھوں کے ٹھنڈک تھے،
जिनके ख़ानदान के फ़र्द थे, जिनकी ख़ानदानी शराफत की गवाही दी जा रही थी, जिनकी इज्जत और इकराम दुनिया अपनी आंखों से देख रही थी, जिनकी ज़बान से कभी झूठ नहीं निकला था, जिन्होंने कभी नाइंसाफ़ी नहीं की थी, जिन्होंने कभी बेहयाई नहीं की थी, जिन्होंने कभी कोई ज़्यादती नहीं की थी, जब उनसे कहा गया कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, तो वो इस बात के लिए तैयार हो गए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें दें, इस बात के लिए तैयार हो गए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग करने के लिए औताश में आएँ, ओहद में आएँ, बदर में आएँ, हुनैन में आएँ और मुख्तलिफ मकामात पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ने आएँ, लेकिन उनके लिए एक हल्का फुल्का कलमा कहना मुश्किल हो रहा था। और उन्हें जुल्मों बर्बरियत की ऐसी दास्तान नकम की कि जमीन और आसमान, जमीन थरथरा उठी और आसमान और चरखेबरी कांप उठा। ये सब कुछ बर्दाश्त किया, लेकिन एक हल्का सा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना बर्दाश्त नहीं किया, गवारा नहीं किया, क्योंकि वो जानते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह ये एक पूरा पैगाम है। मौलाना सुल्तान रूम रहमतुल्लाह अलैह, जो मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह के नाम से सुल्तानुल औलिया भी हैं और सुल्तानुल हिकायात और अमसाल भी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिनको बड़ा ऊंचा मकाम अता फरमाया, मुश्किल से मुश्किल बात को बड़ी आसानी से मिसालों के जरिए से, हिकायात के जरिए से उन्होंने लोगों को समझा दिया। यही मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह मिसालें पेश करते हैं, बाज़ दफ़ा वो मिसालें हकीकत होती हैं और बाज़ दफ़ा वो मिसालें हकीकत नहीं होती बल्कि फ़र्ज़ करके बयान की जाती हैं। लेकिन मैं आपके सामने जो बयान कर रहा हूँ, ये मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने जो सुल्तानुल औलिया हैं उन्होंने इस मिसाल को हकीकत ही के वाक़े को नकल करके समझाया है एक मारिफत की बात। वो फरमाते हैं कि एक बादशाह था महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह। इस बादशाह ने इरादा किया कि मैं अपनी रियाया के हालात मालूम करने के लिए मैं निकलूँ और रियाया के हालात मालूम करूँ, चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ज़िम्मेदारी हुक्मरानों पर रखी है कि अपनी रियाया की खैर खबर लें। तो महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह घर से निकले, अपने महल से निकले, जो पाई दरवाज़ा था या पोशीदा दरवाज़ा था वहाँ से बाहर निकले, लिबास तब्दील करके, हुलिया तब्दील करके, थोड़ी दूर गए तो देखा कुछ लोग अंधेरे में बैठे हुए गुफ्तगू शनीद कर रहे हैं। मरहूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह ने यह तय किया कि इनकी गुफ्तगू सुनता हूँ कि ये क्या बातें कर रहे हैं। तो कहने लगे कि वो उनके साथ बैठ गए। ये दर हकीकत डाकुओं का टोला था, इन डाकुओं के टोले को डाका डालने की प्लानिंग करनी थी। तो इन डाकुओं ने यह समझा कि ये जो आदमी आया है ये भी हमारा ही है, उन्होंने कोई शिकवा शिकायत नहीं की और कोई बासपोर्स नहीं की, सब हल्का बना के बैठ गए। हल्का बना के बैठने के बाद उन्होंने कहा कि हम अपने अपने हुनर का जिक्र कर दें ताकि डकैती में किसका हुनर कहाँ काम आना है हमको पता होना चाहिए। तो एक डाकू ने कहा भाई मेरा हुनर तो यह है कि कुत्ता अगर भौंकता है तो मैं पहचान लेता हूँ कुत्ता कह क्या रहा है। तो उन्होंने कहा यह तो बड़ा ज़बरदस्त हुनर है, क्योंकि डकैती के मौके पर कुत्तों से वास्ता पड़ता रहता है, कुत्ते चीखते चिल्लाते रहते हैं, तो हमें मालूम हो जाएगा कोई ख़तरा है तो हम उससे आगाह हो जाएंगे। उन्होंने कहा तुम तो बड़े काम के आदमी हो। फिर दूसरे ने कहा कि मेरा हुनर यह है कि मैं मिट्टी सूंघ के बता देता हूँ कि ख़जाना कहाँ दफन है। उन्होंने कहा तुम भी बड़े काम के आदमी हो, बहुत कीमती हो तुम और ख़जाने को हमें ज़्यादा तलाश नहीं करना पड़ेगा, तुम सूंघ के बता दो कि तुम भी हमारे काम के आदमी हो। तीसरे डाकू ने कहा कि मेरे अंदर ये अल्लाह ने सलाहियत दी है कि मैं नकब लगा देता हूँ, मजबूत से मजबूत पत्थर है उसको निकाल देता हूँ। उन्हें नकब लगाने की जरूरत तो पड़ती है, तुम भी बड़े काम के आदमी हो। तो चौथे ने कहा कि मेरी सलाहियत यह है कि मैं कमन डालता हूँ, जितनी ऊंची भी ऊंचाई हो मैं कमन वहाँ डाल के उस कमन के जरिए से फलांग के दूसरी तरफ उतर जाता हूँ। उन्हें कहा तुम तो बिल्कुल गुरु हो हमारे, बड़े कीमती आदमी हो। पांचवें ने कहा कि मेरी खसूसियत यह है कि मैं रात की तारीकी में जिसको देख लेता हूँ उसको सुबह पहचान लेता हूँ। अब महमूद गज़नवी की बारी आई। महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाए लगे कि मेरी खसूसियत यह है कि जब किसी को फांसी के फंदे की तरफ ले जाया जा रहा होता अगर मैंने दाढ़ी हिला दी तो उसके फांसी का हुक्म मनसूख हो जाता। उन्होंने कहा बस आप ही हमारे गुरु हुए, क्योंकि सबसे ज़्यादा खतरनाक मामला होता पकड़ का और उसमें जान भी चली जाती है, तो लिहाजा आप गुरु हुए। अब चले डकैती मानते हैं, अब इतना ज़बरदस्त हमारा कोरम है, इतना ज़बरदस्त ग्रोह है कि अब हमको चाहिए कि हम महमूद गज़नवी के ख़जाने पर डकैती मारें ताकि जो सारी ज़िंदगी नस्लें आराम से खाएँ। अब ये लोग वहाँ से चले, हर एक ने अपनी अपनी हुनर की हुनरबंदी दिखाई, उसने नकब लगाने वाले नकब लगाया और जो है उससे पहले कुत्ते भौंकने लगे। तो जब कुत्ते भौंकने लगे तो उन्होंने कहा हाँ कहाँ तुम जो कुत्ते की आवाज़ को पहचानते हो, तो उसने कहा ये कुत्ते कह रहे हैं कि महमूद गज़नवी तुम्हारे साथ है। तो उन्हें कहा तुम पागल हो, तुमने कभी किसी कुत्ते की बात समझी भी है, महमूद गज़नवी बादशाह हम डाकों के साथ कहाँ से होगा। उसका खूब मजाक उड़ाया, मजाक उड़ाकर जो है चुप हो जाओ चलो डकैती मारी। डकैती मार के उनको इत्मीनान था कि क्योंकि गुरु हमारे साथ है, तो उन्होंने सारा सोना वोना लूटा और गठरी बांधी और जाकर सो गए कि अब सुबह तकसीम करेंगे, कोई परेशानी की बात ही नहीं है। तो अब महमूद गज़नवी जब वो सब चले गए तो वो चोर दरवाजे से वापस महल में आया और अपना आराम करने लेट गया। सुबह दरबार लगाया और अपने इंटेलिजेंस के लोगों को कहा कि फलां जगह पर ये डाकू हैं और उनका गवाह मैं खुद हूँ, लिहाजा इनको पकड़ के लिया।
अब वहाँ पर इंटेलिजेंस के लोग पहुँचे तो उन्होंने देखा कि सामान भी बंदा पड़ा है, वो लोग सो रहे हैं। अब छापा बिल्कुल परफेक्ट था, पकड़े गए। पकड़े जाने के बाद वो वहाँ से लाए महमूद गजनवी के दरबार में। तो महमूद गजनवी ने कहा, चूंकि मैं इसका आईनी गवाह हूँ लिहाजा इन सबको फांसी दे दी जाए। अब तो सबके रंग फक और जो है कपकपी तारी हो गई। अब उनको ले जाने लगे तो वो आदमी जो रात की तारीकी में पहचानता था, उसके मुंह पर कभी हैबत तारी होती और कभी राहत और सुकून का असर आता। हैबत इसलिए होती है कि फांसी का फैसला है, राहत और सुकून इसलिए कि वो पहचान चुका था कि जो छठा आदमी था वो महमूद गजनवी। तो उसने जो है कहा कि बादशाह सलामत, हम सब ने अपने अपने हुनर का मुजाहरा कर लिया, हमारी जान निकली जा रही है, हम अपने गुनाहों से तौबा कर चुके हैं, आप जरा दाढ़ी हिला दीजिए ताकि हमारी जान बच जाए। तो महमूद गजनवी मुस्कुराए और उन्हें दाढ़ी हिलाई तो इनकी जान की खलासी हो गई। तो मरहूम रहमतुल्लाह अलैह इस वाक़े को बयान करके दो बातें फरमाते हैं। एक बात फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहे हैं कि वह माकुम, अल्लाह हर वक्त तुम्हारे साथ है, तुम जो कुछ कर रहे हो वो देख रहा है, वो आईनी गवाह है। और अल्लाह की पकड़ अल्लाह ने चार गवाह बना के रखे हैं, किरामन कातिबीन फरिश्ते, नामे आमाल वइदा सुहुफ नुशिरत, और वो जमीन यौम इदिन तुहद्दिथु अखबारहा, और इंसान के वो आज़ा और जवारे, अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अईदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। चार गवाह। और बचने का रास्ता नहीं, बचने का रास्ता नहीं है तो जाहिर सी बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हर वक्त इल्म हमारे साथ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हाजिर नाजिर है, उनसे कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। हत्ता के काली रात में काले पत्थर पर काली चींटी जो चल रही है, परवरदिगार उसकी आवाज़ भी सुन रहे हैं, उसके चलने को भी देख रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपना तारुफ करते हुए कहते हैं, वह माकुम, अल्लाह तुम्हारे साथ है, और तुम जो है इस बात का अगर इस्तेहजार कर लोगे तो फिर तुम्हारा ये इस्तेहजार, जिस तरीके से उन पांच आदमियों का कोई हुनर काम नहीं आया, तो इसी तरीके से दुनिया का तुम्हारा कोई हुनर काम नहीं आएगा अगर तुमने जो है अल्लाह की मारिफत हासिल की। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी मारिफत के बारे में एक तरफ फरमा रहे हैं वह माकुम, वो हर वक्त तुम्हारे साथ, दूसरी तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहे हैं कि अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु अल-हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस-समावाति वमा फिल-अर्ध मन दल्लज़ी यश्फ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअ्लमु मा बैना अय्दीहिम वमा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशय्इन मिन 'इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस-समावाति वल-अर्ध वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा हुवल अलीयुल अज़ीम। ये पूरा अल्लाह अपना तारुफ करवा रहे हैं। एक एक सिफत ऐसी सिफत है कि इंसान लरज जाता है। अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु अल-हय्युल क़य्यूम, अल्लाह के सिवा कोई माबूद ही नहीं है, और वो हमेशा से हमेशा रहेगा। वो गिरतों को थामने वाला है और थामों को गिराने वाला है। वो फकीर को बादशाह बनाने वाला है, बादशाह को फकीर बनाने वाला है। वो इज्जतदार को बेइज्जत करने वाला है और बेइज्जत को इज्जतदार बनाने वाला है। वो मुहैमिन है, वो गफ्फार है, वो रहमान है, वो रहीम है, वो हन्नान है, वो मन्नान है, वो ज़ुल्कुव्वतिल मतीन है, वो जब्बार है, वो कहार है, वो गफ्फार है, वो बदीउ समावाति वल अर्ध। ये अल्लाह का तारुफ, अल्लाह अपना तारुफ करवा रहे हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैगाम लेके आए हैं वो पैगाम यही लेके आए हैं कि अगर तुम्हें कामयाबी हासिल करनी है, अगर तुम्हें इज्जत पानी है, अगर तुम्हें सरबुलंदी पानी है, अगर तुम्हें राहत पाना है, अगर तुम्हें सुकून पाना है, अगर तुम्हें सुरखरुई पानी है, अगर तुम्हें नफा चाहिए, अगर तुम्हें नुकसान से बचना चाहिए, तो उसका वाहिद माबूद अल्लाह है। उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसके सिवा कोई मस्जूद नहीं, उसके सिवा कोई महबूब नहीं, उसके सिवा कोई मालिक नहीं, उसके सिवा कोई खल्लाक दो जहां नहीं, उसके सिवा कोई रज्जाक नहीं, कोई उसके सिवा है ही नहीं। तो ये यकीन हमारे दिल में आ जाए, ये पहला मरहला है। और दूसरा मरहला है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर यकीन। और इसके अंदर जो बहुत हसास बात है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ नबी मान लेना काफी नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफार के साथ माना जाएगा, यानी रहमतुल्लिल आलमीन, बशीरा व नदीरा, मुबशिरा व नदीरा, और खातमुन नबीयीन। आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि खातबुन नबीयीन के बारे में मामला इतना हसास है, इतना हसास है, इतना हसास है कि जो हजरात मुफ्ती बनते हैं एक किताब पढ़ते हैं अलिशबा व नज़ाइर, उसके अंदर लिखा हुआ है इज़ा लम यारिफ मुस्लिमुन कान नबी कान मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर अल-अंबिया फलैस बिमुस्लिमिन लिअन्नहा मिन अद-दुर्रियात, कि जो मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातबुन नबीयीन नहीं जानता तो वो मुसलमान ही नहीं, इसलिए कि ये ज़ुर्रियात दीन में से है। और मैं आपको ये बात अर्ज कर दूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब जब किसी ने नबूवत के ऊपर डाका डालने की कोशिश की और ख़त्म नबूवत के ऊपर जो है गदगन किया, तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबा को खड़ा किया, खुलफ़ाए राशिदीन को खड़ा किया, ताबईन को खड़ा किया, तब ताबईन को खड़ा किया, और औलिया अल्लाह को खड़ा किया, उलमा को खड़ा किया, मुजाहिदीन को खड़ा किया, सरफरोश को खड़ा किया, और परवानों को खड़ा किया।
हत्ता के मुसैलमा कज़्ज़ाब ने जब नबूवत का दावा किया और हजरत हबीब बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला को गिरफ्तार करके लाया गया और उसने कहा कि क्या तुम मानते हो कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी हूं, तो उन्होंने वो तारीखी जुमला कहा, वो फरमाते इन्ना फी उज़नैया सममन अन समाई मा तक़ूल, मेरे कान बहरे हैं तुम्हारा जुमला सुनने से कासिर। तो उसने कहा अगर तुम इसका एतराफ़ नहीं करोगे तो तुम्हारा एक बाजू काट डालूंगा। तो उन्होंने कहा कि इन्ना फी उज़नैया, मेरे दोनों कानों के अंदर बहरापन है, अन समाई मा तक़ूल, तो बड़ी बात। उसने एक बाजू काटा, फिर कहा अब तुम क्या कहते हो, तो उन्होंने कहा इन्ना फी उज़नैया सममन अन समाई मा तक़ूल, मेरे कान बहरे हैं तुम्हारे ये कलिमात नहीं सुन सकते। उसने दूसरा बाजू काटा, हत्ता के उनको काट के टुकड़े करके दहकते हुए आग के अंदर जला दिया, लेकिन उन्होंने इस जुमले को अपनी जबान से जारी होने नहीं दिया कि मैं ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता कि नबी के बाद कोई और नबूवत का ऐलान करे। यही वजह है फुकहा ने लिखा है कि अगर किसी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का ऐलान किया और किसी मुसलमान ने उससे उसकी नबूवत की दलील मांगी तो वो दारिल इंसान से खारिज। आज बदकिस्मती से मुसलमान जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत के मामले को मामूली समझने लगे। 27वीं शब को मैंने इसका इंतखाब इसीलिए किया है ताकि इसकी हसासियत का अंदाजा हो जाए, और इस वक्त इस खत्म नबूवत के खिलाफ जो कार्रवाइयां हो रही हैं और जो चालबाजियां हो रही हैं और जो खत्म नबूवत के सिलसिले में जो बदमाशियां हो रही हैं उससे मैं आगाह करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत का मामला इतना हसास है, इतना हसास है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत का खुद ऐलान फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब करने का मामला आया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नहीं लिया। कहीं पर कह रहे हैं या अय्युहल मुज़म्मिल, कहीं कह रहे हैं या अय्युहल मुद्दसिर, कहीं कह रहे हैं ताहा, कहीं कह रहे हैं यासीन, कहीं कह रहे हैं या अय्युहन नबी, कहीं कह रहे हैं या अय्युहर रसूल, लेकिन खत्म नबूवत का मामला आया तो कहा मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम, किसी को शुबे की जरूरत नहीं है कि मोहम्मद के बाद कोई नबी आने वाला नहीं, किसी को शुबे की जरूरत नहीं। सोचिए जरा सा, कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नहीं ले रहे हैं, अहकामात दे रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं, लेकिन वहां पर नाम नहीं ले रहे, वहां पर कह रहे हैं ताहा, यासीन, या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दसिर, या अय्युहन नबी, या अय्युहर रसूल, लेकिन जब नबूवत के खत्म नबूवत का मामला आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातम नबी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्म नबूवत का एक और अंदाज से ऐलान कर रहे हैं, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह वलौ करिहल मुश्रिकून। और एक और तरीके से ऐलान कर रहे हैं, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह वकफा बिललाहि शहीदा। फिर एक और तरीके से ऐलान कर रहे हैं, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती वरदीतु लकुम अलइस्लाम दीना। फिर एक और तरीके से ऐलान कर रहे हैं, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम वमन यब्तगी अलइस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन। कुरान चीख चीख के कह रहा है और कयामत तक के लिए कह रहा है, कयामत तक के लिए कह रहा है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कयामत तक के लिए पैगंबर है, हशर के मैदान में भी पैगंबर है, पुल सरात में भी पैगंबर है, जन्नत में भी पैगंबर है और खातमुन नबीयीन। हत्ता के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्म नबूवत का एतराफ करके उन्हीं की शरीयत पर हुक्म फरमाएंगे, वो नए नबी बन के नहीं आएंगे। आप सोच रहे होंगे कि ये मौजू आज 27वीं को क्यों मुंतखब किया, मैं आपको इसकी हसासियत बताना चाह रहा हूं और बहुत डर के बता रहा हूं। आपने अभी सुना दो दिन पहले फैसलाबाद में खातून ने नबूवत का ऐलान कर दिया और इस वक्त सोशल मीडिया का नेटवर्क जिस तरीके से कादियानियों का एक्टिव है आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते, और जितना पैसा खर्च हो रहा है आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते, और जिन लोगों के लिए हो रहा है मैं मसलहतन उन लोगों के नाम इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूं कि कहीं वो सियासी रंगा हो जाए। और नौजवानों को, वो नौजवान जिन्होंने कुरान नहीं देखा, वो नौजवान जिन्होंने कभी मस्जिद के अंदर आने की जहमत नहीं की, वो नौजवान जिन्होंने मॉन्टेसरी से लेकर हायर एजुकेशन तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर एक लफ्ज नहीं पढ़ा, हाँ अलबत्ता वो मुसलमान घरानों में पैदा हो गए, उनका नाम अब्दुल्ला है, उनका नाम अब्दुल रहमान है, उनका नाम अब्दुल कुद्दूस है, उनका नाम ताहा है, उनका नाम यासीन है, लेकिन उनको अपने मुसलमान होने पर फख्र नहीं है। उनको कहा जा रहा है, और यह बहुत बड़ा तबका है, आप मस्जिद के रश को देख के ना समझिए कि ये जो है मैं हवाई बात कर रहा हूं, आपको अंदाजा नहीं है कितना बड़ा तबका है, और उस तबके के लिए इतना आसान हो चुका है कि वो तबका यहां तक कह रहा है कि फलां साहब मौजूदा दौर के नबी हैं, मैं नाम नहीं ले रहा हूं, वो तबका ये कह रहा है कि मैंने अपने कायद को देख लिया, अब मुझे बैतुल्ला देखने और रोजे अकदस पे जाने की ख्वाहिश नहीं रही। इसी माशरे के अंदर हो रहा है, इसी माशरे के अंदर हो रहा है। मैं आप लोगों को, आप लोगों की ईमान की हिफाजत के लिए खिताब कर रहा हूं, मैं अपनी नस्लों के ईमान की हिफाजत के लिए खिताब कर रहा हूं, आपको अंदाजा नहीं है कि इस वक्त क्या होने वाला है। मैं आखिर के अंदर वो बात अर्ज करूंगा हिफाजत दीन के उनवान पर, उसको ध्यान से सुनिएगा। आप ये बात समझिए कि हमको ये कहा जा रहा है
कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को दीन में दाखिल करने आए हैं और आप लोगों को दीन से खारिज कर रहे हैं। यानी अगर कोई खत्म नबुवत का इंकार कर रहा है तो उस खत्म नबुवत के इंकार करने वाले को, हालांकि वो कुरान को मानता है, वो रसूलुल्लाह को मानता है, वो नमाज को मानता है, वो हज को मानता है, वो जकात को मानता है, वो इसी कुरान को मानता है, वो इस्लामी तमाम अल्फाज इस्तेमाल करता है, अजार का लफ्ज इस्तेमाल करता है, आप कैसे उसको इस्लाम से खारिज कर सकते हैं? ये सवाल किया जा रहा है और नौजवान बच्चे इस सवाल के धारे में बह रहे हैं। पहली बात तो यह समझ लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ नबी मानने से ईमान मुकम्मल नहीं होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन्नबीयीन मानने से ईमान मुकम्मल होगा। यह उसूल समझ लीजिएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ नबी मानने से इस्लाम मुकम्मल नहीं होगा, ईमान मुकम्मल नहीं होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन्नबीयीन मानना पड़ेगा, तब जाके ईमान मुकम्मल होगा। यह तो मैंने आपको कुरान की रोशनी में बात बता दी, ये बात मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने मुबारक से नकल की हुई रिवायत पढ़ के बता दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना खातमुन्नबीयीन ला नबी बादी, मैं खातमुन्नबी हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सराहत से फरमा दी। अब मैं आपसे सवाल करता हूं, मैं आपसे पूछता हूं, अगर दुनिया के अंदर किसी आदमी का कोई कारोबार हो, कोई ब्रांड हो, और कोई आदमी उस कंपनी से निकलकर एक कंपनी बनाती है और बनाने के बाद वही ब्रांड और वही नाम और वही प्रोडक्ट इस्तेमाल करती है, तो क्या आप उसको उस कंपनी का फर्ज समझेंगे या कंपनी से खारिज समझेंगे? यकीनन आप कहेंगे वो कंपनी का फर्ज नहीं है, कंपनी से खारिज है, हत्ता कि आप कानूनी तौर पर उसके खिलाफ चाराजोई करेंगे कि ये मेरा ब्रांड इस्तेमाल कर रहा है, मेरे लोगो इस्तेमाल कर रहा है, मेरे प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर रहा है और मार्केट में मेरा नाम खराब कर रहा है। दुनिया के अंदर इंसान इस बात पर पूरे इत्मीनान से वो करता है। तो मुझे बताइए कि कोई आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत का इंकार कर रहा है और मुस्तकिल नबी होने का दावा कर रहा है, तो हम उसको इस्लाम में कैसे दाखिल समझें? वो मुसलमानों की जमात में कैसे शामिल समझें? मुसलमानों का हिस्सा कैसे समझें? आप मुझे बताइए कि एक उम्मत के अंदर एक नबी आता है तो उस नबी का नाम मूसा अलैहि सलाम है, तो जिसने नया नबी और नई शरीयत का ऐलान किया तो उसको यहूदी कहा गया, उसको मुसलमान नहीं कहा गया, क्योंकि उसने नई नबुवत का ऐलान किया है और नए मजहब का ऐलान किया। और हजरत ईसा अलैहि सलाम तशरीफ लाए तो अब जो उस जमाने में यहूदी थे उन यहूदियों को हुक्म हुआ कि ईसा अलैहि सलाम को मानो, और जो हजरत ईसा अलैहि सलाम को मानेंगे वो ईसाई कहलाएंगे। तो आप मुझे बताइए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ लाने के बाद जब नबुवत का ऐलान किया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते अकदस मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहलाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते अकदस खातमुन नबियीन कहलाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल शुदा किताब खातमुल किताब कुरान कहलाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लायदीन इस्लाम खातमुद्दीन करार दिया गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत खातमुल उम्म करार दी गई और मुसलमान करार दी गई। अब अगर कोई आदमी नए नबूवत का दावा करता है और नए नबूवत का दावा करके लोगों को उसकी तरफ बुलाता है तो वो मुसलमानों की जमात से खुद निकल रहा है, हमने नहीं निकाला है, क्योंकि उसने नई नबूवत का ऐलान किया है, और जब नई नबूवत का ऐलान किया तो हमारे दीन कहता है कि वो नबी नहीं है, कुरान कहता है कि वो नबी नहीं है, और उसको मानने वाले मुसलमान नहीं है। तो नमाज की इस्तिला ये हमारा ब्रांड है, रोजे की इस्तिला ये हमारा ब्रांड है, मस्जिद की इस्तिला ये हमारा ब्रांड है, ये मीनार हमारा ब्रांड है, ये कुरान हमारा ब्रांड है। तो जिन लोगों ने डकैती मारी वो डाकू तो कहला सकते हैं, मुसलमान नहीं कहला सकते, उनकी इबादतगाह मस्जिद नहीं कहला सकती, उनकी मीनार मीनार इस्लाम नहीं कहला सकते, उनकी नमाज को इबादत तो कहा जा सकता है और उनकी इबादतगाह को मिजवाया कहा जा सकता है, लेकिन उनकी इबादतगाह को मस्जिद नहीं कहा जा सकता। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई? तो ये बात समझ लीजिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी है उनकी नबूवत पर डाका मारना। इसके बाद अब मैं आपको बताऊं, ये दुनिया के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ये सिर्फ इस्लाम के दुश्मन नहीं है, ये सिर्फ मुसलमानों के दुश्मन नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान के भी दुश्मन है, बल्कि ये हरमैन शरीफें के भी दुश्मन है, बल्कि ये बैतुल मक़द्दस के भी दुश्मन है, बल्कि ये हर मस्जिद के दुश्मन है, बल्कि ये हर मुसलमान के दुश्मन है, बल्कि ये सहाबा के दुश्मन है, बल्कि ये उम्महातुल मोमिनीन के दुश्मन है। अब मैं आपको बतलाऊं, दुनिया के अंदर ये बाकायदा प्रोपेगेंडा करके ये बतला रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर हमारे हकूक सल्ब किए गए हैं, लिहाजा पाकिस्तान को ह्यूमन राइट्स की बुनियाद पर पाबंदियों के सलासल में जकड़ दो। ये बिल्कुल मैं वाकया बता रहा हूं, रिकॉर्ड मौजूद है। बात यहां पर खत्म नहीं हुई बल्कि नौबत यहां तक आई कि जब पाकिस्तान तकसीम हो रहा था, बरसगीर तकसीम हो रहा था पाकिस्तान और हिंदुस्तान, और पंजाब के बारे में यह तय किया जा रहा था कि जहां पर मुसलमानों की अक्सरियत होगी वो पाकिस्तान का हिस्सा होंगे और जहां गैर मुस्लिमों की अक्सरियत होगी वो हिंदुस्तान का हिस्सा होंगे। मैं तारीखी हकीकत बता रहा हूं, तारीख में यह बात रिकॉर्ड में मौजूद है, ब्रिटिश लाइब्रेरी भी मौजूद है, ये आपके पाकिस्तान की कदीम लाइब्रेरियों में यह रिकॉर्ड मौजूद है। तो गोदरासपुर ये एक इलाका था जहां पर कादियान है, इस इलाके के अंदर
अगर कादियानी अपने आप को मुसलमान डिक्लेयर करते तो गुरदासपुर पाकिस्तान के हिस्से में आता, और अगर ये अपने आप को गैर मुस्लिम डिक्लेयर करते तो गुरदासपुर इंडिया के हिस्से में आता। इन्होंने अपने आप को गैर मुस्लिम खुद डिक्लेयर किया है। तो जब अपने आप को खुद गैर मुस्लिम करा दिया है तो फिर अब क्यों रोते फिर रहे हैं, और अब क्यों भोले भाले मुसलमानों को अगवा कर रहे हैं, और क्यों कह रहे हैं कि हमको तो निकाल दिया, हम तो नमाज पढ़ते हैं, हम तो रोजा रखते हैं, हम तो सच बोलते हैं। दूसरा वाकया मैं गवाही के तौर पर पेश करता हूं। अल्लामा शफी अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का जनाजा पढ़ा रहे थे, तो सर जफरुल्ला खान वजीर खारजा गैर मुस्लिमों के साथ बैठा हुआ जनाजे में शरीक नहीं हो रहा था। तो किसी सहाफी ने उससे सवाल किया कि आप जनाजे में बानी पाकिस्तान के जनाजे में शरीक नहीं होंगे, तो उसने ये तारीखी जुमला कहा जो उसके मुंह के ऊपर कालिक के तौर पर आज भी मौजूद है। उसने कहा कि आप गैर मुस्लिम रियासत का एक मुसलमान वजीर खारजा समझिए या मुसलमान मुस्लिम का गैर मुस्लिम वजीर खारजा तस्लीम कीजिए, और इसने जनाजे में शिरकत नहीं की। ये बातें मैं क्यों कर रहा हूं, आप हैरान हो रहे होंगे कि ये बातें क्यों कर रहे हैं। इतना तो आप लोगों को एक धुंधला खाका समझ में आ गया कि कादियानी साजिश है क्या, मुसलमान इसको साजिश समझते ही नहीं। याद रखिए कादियानियों के सिलसिले में 10,000 मुसलमानों ने जानों का नजराना पेश किया है, उसके बाद खत्म नबूवत का आइन बना है, ये मामूली बात नहीं। अब मैं अगली बात जो करने जा रहा हूं वो है ज्यादा खतरनाक, वो है हिफाजत दीन से मुताल्लिक। यानी ये बात तो आप समझ लीजिए, दिमाग में बिठा लीजिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह को हमें मानना है उसकी सिफात के साथ, जो कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना तारुफ करवाया, और मोहम्मद रसूलुल्लाह को रसूलुल्लाह मानना है उन्हीं सिफात के साथ जिन सिफात के साथ अल्लाह ने उनको मुत्तसिफ किया। ये बात क्लियर हो गई आप लोगों के? बहुत हसास बात करने जा रहा हूं, आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमको बतलाया एक आलम अरवाह है, और फिर एक आलम दुनिया है, और फिर एक आलम बरज़ख है, और फिर एक आलम आखिरत है जहां पर जन्नत और जहन्नम का फैसला होगा। ये बात भी क्लियर हो गई? मैं रुक रुक के बात कर रहा हूं क्योंकि मैं जो अगली बात करने जा रहा हूं आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये मैंने बिला वजह 27वीं शब को ये मैंने बिला वजह इंतखाब नहीं किया, इस पर इस्तिखारा किया है मैंने, उसके बाद इस मजमून का इंतखाब किया। ये बात आप लोगों की क्लियर हो गई कि ला इलाहा इल्लल्लाह कमा हुआ सिफात ही, अल्लाह को मानना है वैसे ही जैसे अल्लाह की सिफात। दूसरा पॉइंट मेरा था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को वैसे ही मानना है जैसा कि अल्लाह ने उनको रसूल बनाया खातमुन नबीयीन। अब मरहला आ रहा है हिफाजत दीन का, और यह बात भी मैंने आपको बतला दी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताया है एक आलम अरवाह है जहां पर हम सबकी रूहें हैं, और एक आलम दुनिया है जहां पर हम लोग आते हैं, एक आलम बरज़ख है जो आखिरत और दुनिया के दरमियान एक आलम है, उसको आलम बरज़ख कहते हैं, इंतकाल के बाद रूह वहां जाती है। याद रखिएगा मौत इंसान के जिस्म को आती है, रूह को मौत नहीं आती। रूह उस वक्त से है जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहद अलस लिया था, अल्लाह ने कहा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूं। वो रूह आलम अरवा में मौजूद थी, वो रूह हमारे जिस्म के अंदर आई जब हमारा जिस्म बना, और वो रूह हमारी मौत के बाद मुंतकिल हो जाएगी आलम बरज़ख के अंदर, वही रूह मुंतकिल हो जाएगी आलम हशर के अंदर, वही रूह मुंतकिल हो जाएगी आलम जन्नत के अंदर, रूह को मौत नहीं आती। ये बात भी क्लियर हो गई आप लोग? और ये बात भी समझ लीजिएगा कि रूह की हसासियत कितनी है। एक आदमी है, मालदार है, उसका खजाना है, उसके बच्चे हैं। अब ये आदमी जब तक इसके जिस्म पे रूह है इसका पावर है, बच्चे बाबा भी कह रहे हैं, मुलाजमीन बॉस भी कह रहे हैं, बीवी शोहर कह रही है, सरताज कह रही है, पोते दादा कह रहे हैं, इज्जत एहतराम सब कुछ। यहां से रूह निकली, अब कोई एक मिनट के लिए तनहा कमरे में उसके साथ रहने के लिए तैयार नहीं। रूह की इंपॉर्टेंस समझ में आ गई आप लोग? रूह की इंपॉर्टेंस यानी हमारे वजूद की अहमियत भी रूह की वजह से, अगर रूह निकल जाए तो अहमियत खत्म। ये बात भी समझ में आ गई आप लोग? अब आप ये समझिए कि रूह, इस रूह को भी गिजा की जरूरत होती और जिस्म को जिस तरह गिजा की जरूरत होती, रूह भी बीमार होती है जिस तरह जिस्म बीमार होता। जिस्म की गिजा, चूंकि जिस्म जमीनी चीज है तो इसकी गिजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन में रखी, और रूह चूंकि आलम अरवाह की है तो उसकी गिजा अल्लाह ने वहां से रवाना की, वही इलाही की शक्ल में। ये पॉइंट भी क्लियर हो गया आप लोगों के? नौजवान बच्चों खासतौर से सुनो, तुम्हें अंदाजा नहीं है कि मैं क्या बात करने जा रहा हूं। इस एक एक बात को यूं समझ लो, अपने कलेजे पे लिख लो, और खुसूसन वो माँ बाप जिनके बच्चे अभी 10 साल के हैं, खासतौर से वो माँ बाप, इसको तो यूं समझ लीजिए, इसको रस्सी से बांध लें और अपनी नस्ल को उस मौके के लिए तैयार कर लें, क्योंकि हम दुनिया के अंदर अपने बच्चे की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकते तो हम आखिरत में कैसे बर्दाश्त करेंगे। अगर हमारा बच्चा अल्लाह ना करे बेईमान हो गया तो हम कैसे बर्दाश्त करेंगे वो जहन्नम में जले और सड़े, और हम उसको जन्नत में ना ला सकें अगर ईमान नहीं, अल्लाह ना करे। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई कि इंसानी जिस्म जमीन से है,
जब इंसानी जिस्म जमीन से है तो इसकी गिजा जमीन से आई है, और रूह का ताल्लुक चूंकि मलाए आला से है तो लिहाजा उसकी गिजा वहां से आई है। जितनी वही इलाही अंबिया अलैहि मुसल्लात से 1,24,000 अंबिया अलैहि मुसल्लात तशरीफ लाए हैं, वो रूह की गिजा लेके तशरीफ लाए, रूह की गिजा लेके तशरीफ लाए। और अब आप कहेंगे कि रूह की गिजा आप प्रूफ कीजिए कि रूह की गिजा मलाए आला से आई है। आप लोग कुरान पे तो यकीन रखते ही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब यकीन रखते हैं। अल्लाह यह कह रहे हैं अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब, तुम्हारे रूह को करार मिलेगा अल्लाह के जिक्र से। याद रखिए कि अल्लाह का जिक्र नमाज भी है, अल्लाह का जिक्र ज़कात भी है, अल्लाह का जिक्र हज भी है, अल्लाह का जिक्र रोजा भी है, अल्लाह का जिक्र तिलावत भी है, अल्लाह का जिक्र कुरान भी है, अल्लाह का जिक्र शरीयत भी है, अल्लाह का जिक्र अज़कार भी है, अल्लाह का जिक्र तस्बीह भी है, तहमीद भी है, तमजीद भी है और तहलील भी है। ये अल्लाह का जिक्र है। ये पॉइंट भी क्लियर हो गया आप लोगों के, रूह उसकी गिज़ा मलए आला से आई है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूंकि खातमुन नबीयीन बना दिया गया तो अब रूह की गिजा मले आला से अब वही रहेगी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दी, यानी कुरान, यानी शरीयत मुहम्मदी, यानी अल्लाह ने जो ऐलान कर दिया अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल-इस्लाम दीना व इन अद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम व मन यब्तगी अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन, ये अथॉरिटी है, इसमें कोई तरमीम नहीं होगी, कोई रद्द बदल नहीं। ये पॉइंट भी ज़हन में रख लीजिए। अब इसके बाद दुनिया के अंदर मुख्तलिफ मजाहिब आए और गए। अभी जो दो इस्लाम के अलावा बड़े मजाहिब हैं, एक का नाम है यहूदियत और एक का नाम है ईसाइत, और एक मजहब जो कयामत तक के लिए है उसका नाम है इस्लाम। इस्लाम के अंदर जो अहकामात हैं, जो फिका के अंदर इस्तिंबातात हैं, जो फिका मुदव्वन की गई है, वो तमाम के तमाम अहकामात कुरान और हदीस के अंदर गौर खोज करने के बाद हासिल किए गए। इसके अलावा एक जुमला सुन लीजिएगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को तौरात और इंजील को कयामत तक बाकी रखना नहीं था, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी इंसानों पर रखी थी, अपने ऊपर नहीं रखी थी। और कुरान करीम को चूंकि कयामत तक के लिए बाकी रखना था तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी जिम्मेदारी खुद ली, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, कुरान हमने नाजिल किया हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। तो ये बात समझ लीजिएगा कि कुरान जो है और कुरान के रिलेट किए हुए जितने भी अहकाम हैं वो किसी रिएक्शन में नहीं है बल्कि वो डायरेक्ट एक्शन है। और इसके अलावा जितने निज़ाम हैं वो रिएक्शन में वजूद में आए, चाहे वो निज़ाम जो है ईसाइत ने डिज़ाइन किया हो, चाहे वो निज़ाम यहूदियत ने डिज़ाइन किया हो, वो सारे निज़ाम जो है रिएक्शन में आए। अब आप कहेंगे रिएक्शन में कैसे आए, तो रिएक्शन में ऐसे आए कि जब देखिए एक बात समझ लीजिएगा, कुरान ने साइंस का दरवाज़ा खोला है और ईसाइत और यहूदियत इन्होंने साइंस का दरवाज़ा बंद किया था। यही वजह है कि साइंस के सिलसिले में इस्लाम ने तो दावत दी इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वाख्तिलाफिल लैली वन्नहारि लआयातिल लिलअल्बाब, ये तमाम चीज़ें गौर खोज के लिए, रिसर्च के लिए, तहकीक के लिए, इन्ना दुनिया खुलकत लकुम, ये दुनिया तुम्हारी खिदमत के लिए बनाई गई है, इस पर तुम रिसर्च करो। तो ईसाइत ने साइंस जब परवान चढ़ने लगी स्पेन की शक्ल के अंदर, तो उसके नतीजे में फ्रांस के अंदर और यूरोप में एक बगावत पैदा हुई, और उस बगावत के नतीजे के अंदर एक निज़ाम डिज़ाइन किया गया जिस निज़ाम के अंदर उन्होंने कानून बनाया कि अकल और जिस्म ये दो चीजों को सामने बुनियाद के तौर पर रखकर पूरा निजाम बनाया जाएगा, अकल और जिस्म। तो याद रखिए जितने भी दुनिया के अंदर निजाम बनाए गए हैं या तो वो अकल को फेवर करते हैं, अकल की तस्कीन के लिए है, या जिस्म की तस्कीन के लिए। लेकिन इस्लाम जो निजाम है उसने तीन बुनियादें दी हैं, एक अकल, एक जिस्म और एक रूह। तो याद रखिएगा इस्लाम ने जितने भी निजाम दिए हैं उस निजाम के अंदर रूह को बुनियाद के तौर पर, रूह की इंपॉर्टेंस को समझते हुए, रूह की हसासियत को समझते हुए, रूह की जरूरत को समझते हुए, रूह की अहमियत को समझते हुए अहकाम दिए। ये पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों के, जितने भी दुनिया के निजाम हैं वो जिस्म पर हैं या अकल के लिए। जिस्म पर क्या मतलब, आपके जिस्म को सुकून हो, आपको एसी मिले, आपको फलां चीज मिले, इस जिस्म से रिलेटेड जितनी चीजें हैं आप सोचते जाइए आपको समझ में आ जाएगी। अकल यानी वो बातें, वो नजरियात जो अकल को इत्मीनान दें, वो नजरियात एक्सेप्टेबल हैं, और जो नजरियात अकल को अकल जिनको तस्कीन नहीं पाती, अकल जिसके जरिए से उसको एक्सेप्ट नहीं करें, जैसे मिसाल के तौर पर आलम अरवाह अकल नहीं पहचान सकते, आलम अरवाह किसी ने नहीं देखा और साइंस अभी तक वहां नहीं पहुंची, जन्नत किसी ने नहीं देखी। यही वजह है कि एक बड़ा तबका मुल्हिदीन का वजूद में आ चुका है जो अल्लाह का भी इंकार करता है, जो जन्नत का भी इंकार करता है, जो जहन्नम का भी इंकार करता है, जो पुल सरात का भी इंकार करता है, जो महशर का भी इंकार करता है, जो जामे कौसर का भी इंकार करता है, वो हर चीज का इंकार करता है। और वो ये कहता है कि अकल जिस चीज को देख नहीं सकती वो चीज नहीं है। ये उनकी बहुत बुनियादी दलील है, ये बहुत बुनियादी दलील है। वो कहते हैं अकल जिस चीज को नहीं देख सकती वो चीज है ही नहीं, क्योंकि अकल इसको एक्सेप्ट नहीं करती। हालांकि इतनी कमजोर दलील है, इतनी कमजोर दलील है। अब आप मुझे बताइए कि आप इस दीवार के पीछे देख सक रहे हैं, नहीं देख सक रहे,
तो क्या इस दीवार के पीछे बाग नहीं है? क्या इस दीवार के पीछे दरख्त नहीं है? क्या इस दीवार के पीछे कायनात नहीं है? लेकिन चूंकि ईमान नहीं है, मारिफत नहीं है, तो वो इस दलील को बड़ा मजबूत समझते हैं और कहते हैं कि ये दलील है कि अकल चूंकि इन चीजों को ना आंखें देख सकती है ना अकल देख सकती है, लिहाजा वो चीजें नहीं। अब आप ये समझ लीजिए कि दुनिया का जो इस वक्त टकराव है वो टकराव है इस्लाम के साथ, और वो टकराव इस्लाम के साथ अब वो नहीं है जो जंगों की शक्ल में होता है, बल्कि अब टकराव हो रहा है अकायद की शक्ल में, और ऐसे फलसफे और ऐसे अफकार पेश किए जा रहे हैं जिसके नतीजे में इंसान कुछ भी न रहे। उनको यह तो तस्लीम है कि वो कादियानी रहे, ये तो तस्लीम है कि वो ईसाई रहे, वो तस्लीम है कि वो यहूदी रहे, वो तस्लीम है सब कुछ रहे, अगर न रहे तो मुसलमान न रहे, मोमिन न रहे। अब आपके साथ मैं वो बात शेयर करने जा रहा हूं जो आपको हैरान कर देगी। मैंने आपको बताया कि दुनिया के निजाम है किसके लिए है? अकल और जिस्म के लिए। और इस्लाम का जो निजाम है अकल, जिस्म और रूह, यही वजह है कि जब उनसे बात करेंगे तो रूह उनके नजदीक कोई अहमियत ही नहीं रखती, तो उसके नतीजे के अंदर उनके पास रूह के सवाल का कोई जवाब नहीं। दुनिया के अंदर एक और आलम डिजाइन कर लिया गया है। हमने बताया था एक आलम अरवाह है, एक आलम दुनिया है, एक आलम बरजख है, एक आलम आखिरत। आज मिंबर रसूल में बैठकर पूरे वसूक के साथ मैं अर्ज कर रहा हूं कि दुनिया ने मुसलमानों के ईमान का सौदा करने के लिए, और कैसे सौदा होगा वो मैं बताऊंगा अभी आपको, वो सौदा कैसे होगा, वो सौदा ऐसे होगा कि मुसलमान को पता भी नहीं चलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात फरमाई थी, बादिरु बिल आमाल सालिहा फतकूना फितनन कक़ता अल्लैल मुज़लिम, नेक आमाल जल्दी जल्दी कर लो क्योंकि फितने ऐसे आने वाले जैसे कोई तस्बीह का दाना, तस्बीह टूट जाए और एक के पीछे एक दाना निकलता है। युस्बिहु रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा व युमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरा, सुबह ईमान के हाथ में होगी, शाम कुफर के हाथ में होगी, शाम ईमान के हाथ में होगी, सुबह कुफर के हाथ में। ये नबी करीम साहब फरमा के गए। मैं ये सोचता था कि हदीस की क्या तशरीह करूं, वो तशरीह मैं अब करने जा रहा हूं। आप हैरान होंगे कि एक दुनिया वजूद में आ गई है, एक आलम वजूद में आ गया, उस आलम का नाम है मेटावर्स। ये साइबर का आलम है, ये साइबर का आलम है। ये आप कहेंगे कि ये आप कैसे दावा कर रहे हैं कि ये वजूद में आ गया, तो मैं आपको बताऊं, फेसबुक ने अभी कुछ अरसा पहले अपने नाम के साथ मेटा लव लगा दिया। ये पैगाम दिया गया है मेटावर्स, एक आलम की तैयारी हो चुकी है, उसको डिक्लेयर करना बाकी है, और उसके मुख्तलिफ फार्मूले मुख्तलिफ शक्लों में प्रैक्टिस में दे दिए गए, और उसका नतीजा क्या हुआ कि आप देखिए, मैं थोड़ा सा तारुफ करवा रहा हूं फिर मैं अपने मौजू की तरफ आऊंगा। आप देखिए कि एक वक्त था कि बच्ची शरीफ घराने की उसकी आवाज कोई नहीं सुन सकता था, और आज व्लॉगर्स की बुनियाद पर आप देख लीजिए कि हर घर की बच्ची को आप फेसबुक व्हाट्सएप पे देख सकते हैं। आपने सोचा, व्लॉगर्स चीजें अपलोड कर रहे हैं और उनको पैसे मिल रहे हैं, इतने सखी हैं। मैं जो बात करने जा रहा हूं आपको फिर समझ में आएगी कितनी खतरनाक बात। आपके जितने सब्सक्राइबर हैं आपको इतने डॉलर मिल रहे हैं, फेसबुक दे रहा है, व्हाट्सएप दे रहा है, गूगल दे रहा है। आपने सोचा कि गूगल को फेसबुक ने अरबों डॉलर में खरीदा है, क्या वो कोई प्रोडक्ट है? वो तो सिर्फ पिक्चर्स हैं, मालूमात हैं। आखिर क्या वजह है कि इसको खरीदा गया? ऐसी वो कौन, ना वो सोना है, ना वो चांदी है, ना वो हीरे हैं, ना वो जवाहरात हैं, ना वो कोई और किस्म की दौलत है। ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर्स के अंदर खरीदा गया सिर्फ एक सिस्टम। ये एक मिसाल दी मैंने आपको। दूसरी मिसाल, आप सुन रहे होंगे आगा खान का डेटा फरोख्त हो गया, मार्केट में फरोख्त हो रहा है। मुझे बतलाइए उस डेटा से क्या फायदा? अभी आप समझ जाएंगे मैं क्या कहने जा रहा हूं, कितनी खतरनाक बात कहने जा रहा हूं। आपने सुना बड़े बड़े बैंकों का डेटा चोरी हो गया, हैक कर लिया गया, बड़े बड़े हैकर बैठे हुए हैं जो बाकायदा डेटा हैक करके फरोख्त करते हैं। हत्ता के कोरोना से मुतालिक जो इंजेक्शन लगे थे उसका पूरा डेटा फरोख्त हुआ है। हत्ता के, मुझे माफ कीजिएगा, हसास इदारे के नादरा का डेटा हैक किया गया, और बास खबरें हैं कि फरोख्त भी हुआ। आपने सोचा यह सब क्यों हो रहा है? यह किस वक्त की तैयारी हो रही है, किस चीज की तैयारी हो रही है? ये दर हकीकत तैयारी हो रही है मेटावर्स। मेटावर्स का तर्जुमा है अलहदा कायनात। मेटावर्स नाम है अलहदा कायनात। मैं यहां पर एहसान अल्लाह के शुक्र के तौर पर अर्ज करता चलूं, लोगों को एतराज है कि उलमा कदामत पसंद है, उलमा हालात हाजरा पर निगाह नहीं रखते। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उलमा आपके ईमान के लिए इतने मुतफक्किर हैं कि 27वीं शब को जिस मौजू का इंतखाब किया गया है वह दर हकीकत आपके, आपके बच्चों, आपके आने वाली नस्लों के ईमान की हिफाजत के लिए किया। तो अपने उलमा को हकीर मत समझो, ये जुमला मैं खासतौर से कह रहा हूं। अपने इलाकों के अंदर जो मदारिस और मसाजिद, इनको हकीर मत समझो।
अपने मौलवियों को हकीर मत समझो, कमजोरिया इंसान है, सिवाय अंबिया और फरिश्तों के बाकी कोई मासूम नहीं। तो जब कोई मासूम नहीं है तो उसको बशर बना के रखो, फरिश्ता बना के मत रखो, तो फिर तुम जब बदगुमान नहीं होगे। अब आप समझिए इस जाल को पूरा, मैं एक एक ताना बाना खोल रहा हूं आपके सामने। आपका ईमान महफूज हो गया तो आपके ये वक्त बहुत कीमती है। अगर कहा जाए कि मेरे इस लेक्चर के बाद जो है आप लोगों को करोड़ों करोड़ों मिलेंगे, तो आप कहेंगे सर पूरी रात बयान कीजिए। मैं आपको कह रहा हूं कि इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ाते अक़दस पे यकीन रख के कह रहा हूं, कल हशर के मैदान में नबी की शफ़ात मिलेगी। आमीन, लब्बैक, बिल्कुल सही, ये जज्बा होना चाहिए। याद रखिएगा मैं जो बात करने जा रहा हूं, सुनिएगा आप, लरस जाएंगे आप। मेटावर्स ये एक आलम डिजाइन किया गया है। मेटावर्स का मतलब यह है नया अलहदा कायनात। उस अलहदा कायनात के अंदर, उस अलहदा कायनात को तैयार करने से पहले उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम डिजाइन किए, और उन प्रोग्रामों के अंदर इस हद तक लोगों को इन्वॉल्व किया, इस हद तक इन्वॉल्व किया कि बाकायदा अब कंप्यूटर आपके साथ खेलता है, आपको आंसर करता है। आप पढ़े लिखे नौजवान लड़के मौजूद है, मैं जो बात कर रहा हूं आप समझ रहे होंगे। जी जी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब आप ये देखिए, आपको खिलाया और बाकायदा इस वक्त नौजवान बाकायदा गेमिंग जोन बनाए गए। उन गेमिंग जोन के अंदर लड़के अपने पैसे माँ बाप की मेहनत की कमाई बर्बाद करके, और वो उस गेमिंग जोन में जो पूरे वर्ल्ड के साथ मिलकर खेला जा रहा है उसमें वो पैसे बर्बाद करते खुशी खुशी। ये उनके लिए पैसे बर्बाद करना आसान कर दिया गया, हत्ता कि अगर बाप ने देने से मना किया तो बाप को घर छोड़ के चले गए। आप अंदाजा कीजिए कि किस तरीके से ज़हनी तौर पर जरगमाल बना लिया गया। अल्लामा इब्ने खुल्दून रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये जुमला सुनिएगा, जिस्मानी गुलामी से ज्यादा हलाकत आफरीन और तबाही खेस, जिस्मानी गुलामी से ज्यादा हलाकत आफरीन और तबाही खेस ज़हनी गुलामी है। इस वक्त मेटावर्स इस दुनिया के अंदर इंसानों को ज़हनी तौर पर हैक करने का प्लान तैयार हो चुका है। ज़हनी तौर पर इंसान को साइबर का गुलाम बनाने की तैयारी करी। ये नया वर्जन गुलामी का आ रहा है, ये नया वर्जन गुलामी का आ रहा है। उस वर्जन के अंदर पहले क्या था, 2D प्रोग्राम होते थे, अब 3D प्रोग्राम है। यानी आप वहां पर उस मेटावर्स के अंदर जाकर आप अपने वजूद को शो कर सकते हैं, आप अपने वजूद को बाकायदा देख सकते हैं और अपने वजूद को आप मूव कर सकते हैं। हत्ता कि आपका वजूद मेटावर्स के अंदर जाने के बाद वो ऐसा महसूस करेगा जैसे कि वो मीनार पाकिस्तान के पास है, वो जैसे कुतुब मीनार के पास है, जैसे वो जो एफिल टावर के पास है, वो बिल्कुल अपने आप को महसूस करेगा। आप कहेंगे ये कैसे मुमकिन है, मैं आपको दो मिसालें देता हूं। नंबर एक मिसाल, वी आर ग्लासेस ईजाद हुए, और ईजाद होने के बाद उसको लगाने के बाद आपने देखा कि आदमी पूरा जिस्म उस वी आर ग्लासेस का गुलाम हो जाता है, और वो महसूस करता है जैसे खाई के अंदर गिर रहा है, या महसूस कर रहा है एक्सीडेंट हो रहा है, या महसूस कर रहा है उसको कोई मारने आ रहा है, उसका पूरा बॉडी सिस्टम उस वी आर ग्लासेस के ताबे हो जाता है। आपका दिमाग हैक हुआ कि नहीं हुआ, ये आंसर आप लोग नौजवान हैं, पढ़े लिखे हैं, आप इस बात को समझ रहे हो। 2022 के अंदर उसका लेटेस्ट वर्जन आया AR ग्लासेस। वी आर ग्लासेस मोटे थे और AR ग्लासेस जो बिल्कुल चश्मे की तरह है, और आप उन ग्लासेस को लगाकर बिल्कुल जैसे चश्मा पहने में है, लेकिन आप मेटावर्स दुनिया में चले जाएंगे, नई कायनात पे चले जाएंगे। और नई कायनात पे जाने के बाद आप ये आप कहेंगे मौलाना आप अफसानी बातें कर रहे हैं, नहीं, मैं आपको चंद एग्जांपल देता हूं। आप हैरान होंगे कि अभी मुत्तहिदा अरब इमारात के अंदर एक एक्सपो हुआ था, उस एक्सपो के अंदर बाकायदा मेटावर्स के अंदर फ्लैट बेचे गए हैं, मेटावर्स के अंदर जमीन बेची गई है, मेटावर्स के अंदर दुकानें बेची गई है, मेटावर्स में फैक्ट्रियां बेची गई है। अगर ये अफसाना है तो दुबई के अंदर ये एग्जीबिशन क्यों हुआ, और सारी दुनिया से लड़के क्यों आए, इतना पैसा क्यों खर्च किया गया, बड़ी बड़ी स्क्रीन लगाकर क्यों तारुफ करवाया गया, दुनिया को पैगाम दिया गया कि अब तुम्हारी दुनिया, अगली दुनिया आलम आखिरत नहीं है, अगली दुनिया आलम मेटावर्स है। और वो आदमी जो मर जाएगा लेकिन मेटावर्स में वो जिंदा रहेगा। मेटावर्स वो एक करेक्टर है, आपका करेक्टर, आपका चेहरा, आपका वजूद। और आपको एक और खबर दे दूं, चैट GPT-4 दो दिन पहले लॉन्च हुआ है, यह सिस्टम लॉन्च हुआ है, और आप हैरान होंगे, 1 लाख ट्रिलियन मालूमात कंप्यूटर के हैंडओवर की गई है। मतलब क्या हुआ कि अब कंप्यूटर इंसानी दिमाग के मुकाबले खड़ा हो गया है, और अगर कहा जाए कि इंसान ने अपने दिमाग को अगर इस्तेमाल नहीं किया तो इंसान इस मेटावर्स की दुनिया के कंप्यूटर का गुलाम बन जाएगा। और मैं ये बात अर्ज करता चलूं कि अगले जमाने के अंदर जब मेटावर्स का जमाना होगा, हो सकता है कि बहुत सारे शोबे, उन शोबों के लिए आप इंसान उसके लिए एलिजिबल ही ना हो, यानी आप सलाहियत ही नहीं रखते हो। एक तो होता है मुलाजमतें खत्म हो जाना, मुलाजमतें खत्म नहीं होंगी बल्कि आप उस काबिल ही नहीं रहेंगे। वजह यह है कि इस वक्त ये मैं आपको बता रहा हूं, पाकिस्तान के अलावा दूसरी दुनिया के अंदर वो हॉस्पिटल को
इजाजत दे दी गई है। उस हॉस्पिटल के अंदर कोई डॉक्टर नहीं होगा, कोई कुछ नहीं होगा, सिर्फ मशीनें होंगी। उस हॉस्पिटल में आप जाएंगे, आपका चेकअप होगा, और ये जो GPT-4 जो लॉन्च किया गया है, उन मालूमात की उसके पास वो तमाम मालूमात होंगी जो इंसान के एहसासात होते हैं, जो इंसान के अंदर बीमारियां होती हैं। तो एक डॉक्टर एक चीज को भूल सकता है, लेकिन कंप्यूटर नहीं भूल सकता। तो कंप्यूटर तय करेगा कि आप ये दवाएं इस्तेमाल करें, तो गोया कि आपकी मेडिकल फील्ड खत्म हो जाएगी, डॉक्टर बेरोजगार हो जाएंगे, इंजीनियरिंग फील्ड खत्म हो जाएगी, क्योंकि ऐसे कंप्यूटर। अच्छा, आप कहेंगे मौली साहब आप पता नहीं आलम में अरवा की बातें कर रहे हैं। आपको मैं अर्ज कर दूं, इस वक्त दुबई एयरपोर्ट के अंदर, इमिग्रेशन के अंदर कोई बंदा नहीं है, सारा कंप्यूटर जो है पूरा निजाम चला रहा है। तो इस माशरे के अंदर बच्चों को, अब आप समझे मैं क्या कहने जा रहा हूं, मैं अब अपने उस इतनी बड़ी तमहीद आपके ईमान को बचाने के लिए कर रहा हूं, खत्म नबूवत की हिफाजत के लिए कर रहा हूं। अब आप ये देखिए कि आपके पास अभी मेटावर्स की इल्म नहीं है, लेकिन आपके पास मोबाइल आने के बाद आपका बच्चा अगवा हो चुका है, आपका बच्चा आपका नहीं है। आप मुसलमान हैं, लेकिन आपका बच्चा शायद जहनी तौर पर मुसलमान नहीं है। वो ये तो जानता है कि फला फला कैरेक्टर उस फला गेम के हीरो हैं, लेकिन वो ये नहीं जानता कि खातमुन नबीयीन कौन है। वो इस मोबाइल के जरिए से तो जानता है कि फला फला कार्टून के अंदर फला फला कैरेक्टर बड़ा हीरो है, लेकिन वो ये जानता नहीं है कि अबू बकर सिद्दीक कौन है, उमर फारूक कौन है, रजी अल्लाह अन्हुम, हजरत उस्मान गनी कौन है, और हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हु। वो ये नहीं जानता कि फातिमा ज़हरा कौन, हत्ता के उसके नजदीक ईमान की कोई हैसियत भी नहीं है। उसका सारा महवर, सारा मरकज, उसके दिमाग का सब कुछ हैक हो चुका है। हत्ता के मैं आपको ये वाकया अर्ज करूं कि एक बच्चे को देखा, वो दीवार को यूं करके यूं कर रहा है, उससे पूछा क्या कर रहे हो, तो कहने का मैं पूजा कर रहा हूं। क्योंकि इंडियन कार्टून इस हद तक बना दिए, इतने अट्रैक्टिव हैं, इतने खूबसूरत हैं, इतने कलरफुल हैं, और ऐसे अट्रैक्शन उसके अंदर रखी गई है कि बच्चा शौक से देख रहा है, उर्दू कार्टून नहीं देखता, वो हिंदी कार्टून देखता है, और वो कदम कदम पर बुद्धों की परस्तिश और मुख्तलिफ चीजें दिखाते हैं। ये एक बात अर्ज की। हत्ता के आप हैरान हो जाएंगे कि ऐसे वाकयात सामने आए हैं कि बच्चे से मोबाइल लेके छुपा दिया गया, तो बच्चे ने घर के ऊपर से लेकर नीचे तक हर चीज को सत्यानाश कर दिया, सब कुछ तोड़ दिया, और मां बाप कोने पे जो डरे बैठे हुए हैं, कहने के काबू में नहीं है। ये इसी माशरे के वाकया सुना रहा हूं आप। अभी ये मेटावर्स की दुनिया में नहीं गए हम लोग, अभी हम इसी दुनिया में हैं, और हमारा बच्चा जो इस वक्त 3 साल का है या 10 साल का है, वो कहां जा रहा है। इसी तरीके से आप हैरान हो जाएंगे, एक गेम आया था पबजी, उलमा इकराम ने फतवा दिया कि पबजी खेलना हराम है, सारे नौजवान नाराज हो गए, मौलवी तरक्की की राह में रुकावट। मेरे प्यारो, मैं तुम्हें एक वाकया सुनाता हूं। एक बुजुर्ग हालत निजाम में थे, उनके इयादत के लिए एक आदमी आया और उनके शागिर्द से बैठकर बहस करने लगा, ये हलाल है, ये हराम है, ये हलाल है, ये हराम है, ये हलाल, उलमा ने हर चीज को हराम कर दिया है। तो वो बार बार बहस कर रहा था, तो वो नजा के आलम में एकदम आंख खुली और उन्होंने फरमाया, देखो अगर तुम मौलवी के कंधे पे पांव रख के जहन्नम में जाना चाहोगे, कसम खुदा की मौलवी तुम्हारे पांव को पकड़ के घसीटेगा। अगर तुम्हें जहन्नम में जाना तो डायरेक्ट जाओ, तुम मौलवी से मत कहलवाओ कि ये हलाल है, ये हराम है। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, पबजी के अंदर जो खराबी थी, वो खराबी ये थी कि उसके अंदर एनर्जी लेने के लिए बुधा के सामने सिजदा करना पड़ता था और बुधा से एनर्जी मांगनी पड़ती थी। वो कहते वो करैक्टर है, करैक्टर इस्तेमाल कौन कर रहा है? आप मुझे बताइए, आज साइबर क्राइम की बुनियाद पर लोग कैदों में है कि नहीं है? साइबर नेट इस्तेमाल करें, फेसबुक यूज करने के ऊपर, गलत प्रोपेगेंडा करने के ऊपर कैदों में पड़े हुए कि नहीं पड़े हुए? तो वहां पर क्यों कहा जा रहा है कि हमने तो सिर्फ उंगलियां इस्तेमाल की थी, हमें कैद क्यों किया गया, हमने तो सिर्फ उंगलियां इस्तेमाल की थी? तो मेरे अजीज दोस्तों, जब दुनिया इसको क्राइम कहती है, तो अहले ईमान भी इसको क्राइम कहेंगे। दो बातें हो गई। तीसरी बात, जब मेटावर्स में चले जाएंगे तो आप हैरान होंगे कि एक करेंसी मुतारफ करवाई गई और एकदम गायब हो गई। ये बहुत सारे मुसलमान उसके अंदर बर्बाद हो गए, हत्ता के अमेरिका के 2 बैंक डिफॉल्ट हो गए। वो है क्रिप्टो करेंसी। ये क्रिप्टो करेंसी जो डिजाइन की गई है, ये दर हकीकत मेटावर्स में इस्तेमाल करने के लिए डिजाइन की गई। इसको मेटावर्स की करेंसी के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि वहां पर आप पूरी दुनिया के अंदर, अच्छा इसके फवायद के बारे में बात नहीं करूं मैं, जहां मुझे खतरा है उन खतरात की निशानदेही कर रहा हूं। मेटावर्स के अंदर आप सारी दुनिया के विजिट के ऊपर, और मेटावर्स में आप जमीन भी खरीद सकेंगे, आप दुकान भी खरीद सकेंगे, आप जमीन पर प्रोजेक्ट भी बना सकेंगे, उस प्रोजेक्ट को किराए पर भी दे सकेंगे, और वो तमाम दुनिया के लोग जो मेटावर्स के अंदर फर्स्ट मैन के तौर पर काम करेंगे, सेकंड मैन पे उनका करेक्टर होगा, तो वो सारे के सारे लोग
यूं समझ लीजिए वो उस दुकान में आना चाहेंगे तो उस दुकान में चीज खरीदेंगे, तो उस दुकान की चीज खरीदने के बाद वो दुकान आपके घर में चीज भेज भी देगी, उसकी इंपॉर्टेंस इतनी बढ़ जाएगी, उसकी इन्वॉल्वमेंट इतनी बढ़ जाएगी। हत्ता के इनका जो मंसूबा है वो मंसूबा यह है कि आइंदा आप मीटिंग्स करना चाहेंगे और आपके डीलर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में बैठे हुए, जिस तरीके से आजकल आपने देखा होगा आप मीटिंग करते हैं लैपटॉप लेके बैठ जाते हैं, चारों तरफ दुनिया में लोग बैठ जाते हैं और मीटिंग कर रहे होते हैं, उसके अंदर वो करेक्टर एक जगह जिस जगह को आप चूज करेंगे, मसलन आप मेटावर्स में स्विट्जरलैंड को चूज करेंगे तो आपका करेक्टर बाकायदा जहाज में सफर करके जिसका टिकट खरीदेगा और सफर करके आप देख रहे होंगे कि वो सफर करके स्विट्जरलैंड उतरेगा, वहां उसका इस्तकबाल करेंगे उसके पार्टनर और फिर मीटिंग हॉल में जाएंगे और मीटिंग हॉल में बैठ के बाकायदा मीटिंग करेंगे और वो तमाम डायलॉग जो आप बोलना चाहते हैं वो करेक्टर बोलेगा। ये बात तो यहां तक होती तो खत्म हो जाती। मुझे जो खतरा है वो खतरा यह है कि अभी तक तो हमको ये मालूम था कि हमारे सामने कादियानी है, हमारे सामने यहूदी है, हमारे सामने ईसाई है, और अभी तक हमको कम से कम हमारी मस्जिदों से अजान की आवाज़ हमारे कानों में पड़ रही थी, लेकिन जब बच्चे इस हद तक इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाएंगे तो यकीनी बात है उनके नजदीक कुरान की कोई अहमियत नहीं, किसी चीज़ की अहमियत नहीं, तो जो आदमी उससे डायलॉग कर रहा होगा या जो सिस्टम उससे डायलॉग कर रहा होगा तो मेन सिस्टम, यानी इसको अगर मैं यूं कहूं कि उस सिस्टम का जो बिग बॉस होगा, जो पूरी कायनात को रन करना चाह रहा होगा, वो जो मैसेज और जो जहन साजी करना चाहेगा और जो जिस तरीके से कौम को तैयार करना चाहेगा उस तरह कौम को तैयार कर देगा। आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है, मैं आपको तीन मिसालें देता हूं। लीबिया के अंदर इंकलाब आया, एक ही वक्त में सारे लोग बाहर निकल आए। इराक के अंदर इंकलाब आया, एक ही वक्त में सारे लोग बाहर निकल आए। मिस्र के अंदर इंकलाब आया, एक ही वक्त में सारे लोग बाहर निकल आए। ये किसका पावर था? ये मोबाइल का पावर था, ये साइबर का पावर था। और हत्ता के तुर्की के अंदर इंकलाब आया, और इंकलाब आने के बाद तैयब अर्दोगान का एक खिताब हुआ और वो पूरा इंकलाब जो पूरी ताकत के साथ था वो इंकलाब वापस चला गया। साइबर का इतना पावर है। यहां पाकिस्तान में मिसालें लेकिन मैं नहीं दूंगा। जहन साजी करते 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 इस हद तक जहन साजी हो जाती है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। अब इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर साइबर के सिलसिले में मुसलमानों के पास इतनी सलाहियत नहीं है जितनी सलाहियत कादियानियों के पास है और जितना फंड कादियानियों के पास है। तो आप याद रखिएगा कि वो कादियानी जो आपके घर तक नहीं आ सकता था, अब वो कादियानी आपके बच्चे के दिमाग तक पहुंच जाएगा और उस बच्चे से एक सवाल करेगा। वो सवाल मैं आज आपको बतला रहा हूं और वो सवाल है खत्म नबूवत से मुताल्लिक। वो सवाल यह करेगा जिसकी तैयारी है, वो सवाल यह करेगा, पहले मेटावर्स की दुनिया का वो यरगमाल बना लेगा और उसको बिल्कुल उसका दिलदादा बना देगा और उसका आशिक बना देगा। हत्ता के बच्चा, मैं आपको ये लिख के देने के लिए तैयार हूं, बच्चा अपनी बीवी का फैसला मां बाप के जरिए से नहीं करेगा, मेटावर्स करेगा। क्योंकि मेटावर्स के अंदर जो चीजें हमारे सामने आई अब तक, उसके अंदर आपने घर बनाया या आपने ऑफिस बनाया, आपके दिल में ख्याल पैदा हो उसमें मेरा कोई असिस्टेंट होना चाहिए, आपका ख्याल कंप्यूटर फॉर्म पढ़ के आपके सामने ऑफर लेके आएगा कि आपको एक मुलाजिम चाहिए, ये खवातीन है, इन खवातीन को आप चूज कर लीजिए अपनी सेक्रेटरी के लिए, और वो खवातीन को बाकायदा चूज किया जाएगा और क्रिप्टो करेंसी से डिजिट आपके अकाउंट से उसके अकाउंट में चले जाएंगे और वो खवातीन में से जिस खातून का इंतखाब किया जाएगा वो आपकी सेक्रेटरी बन जाएगी और आपके साथ रहेगी और बातें करेगी। और इसके अलावा मैं वो बातें बयान नहीं करना चाहता जो बातें बयान करने के काबिल नहीं। तो अभी पहले जमाने में बच्चे गलियों में पल जाते थे, अब बच्चे हमारी गोदों में नहीं पल सकते, इतना खतरा हो गया। और वो खतरनाक सवाल जो किया जाएगा, वो सवाल किया जाएगा, चलो तुम नहीं मानते गुलाम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लानतुल्लाह अलैहि, सब कहिए लानतुल्लाह अलैहि, कज़्ज़ाब दज्जाल मलऊन काफिर, याद रखिएगा। और हम किसके परवाने हैं? खत्म नबूवत के। किसके परवाने हैं? किसके परवाने हैं? हम जान किसके देंगे, किसके लिए जान देंगे? ये समझ लीजिए, सवाल ये किया जाएगा बच्चों से कि चलो तुमने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन है इस दुनिया के अंदर, मेटावर्स तो यह अलग दुनिया है, इसका नबी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, यह तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। अब इसका जवाब सुन लीजिए, मैं आज दे रहा हूं यह सवाल, जब भी आएगा लेकिन इसका जवाब आपके पास होना चाहिए। देखिए, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत देने के लिए अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को दुनिया में गार में भेजा, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत्म नबुव्वत का ऐलान करने के लिए अल्लाह ने मेराज को बुलाया और यह पैगाम दुनिया को दे दिया कि नबी की नबुव्वत खत्म हुई है आज से लेकर फर्श तक और फर्श से लेकर आज तक, इसके बाद कोई नबी नहीं आएगा। कितनी कायनातें बना लो, वो कायनात इसी जहां के अंदर होगी।
और मेरा नबी तुम्हारा नबी खातमुन नबी सारी आलम के लिए है, और उसको रहमतुल आलमीन जमीन के लिए नहीं कहा है, उसको आलम अर्द के लिए नहीं कहा है, आलम हैवाना के लिए नहीं कहा है, बल्कि उसको रहमतुल आलमीन कहा है, सारे जहां के लिए आलम, सारे जहां का, चाहे वो जमादात हो, चाहे वो नबादात हो, चाहे वो फरिश्ते हो, चाहे वो जिन्नात हो, इंसान हो, कोई भी हो, सबके लिए खातमुन नबी मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई। अब मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूं कि मैंने ये जो बातें बताई हैं ये इसलिए नहीं बताई हैं कि आप डर जाएं, हिम्मत हार जाएं, ये बातें इसलिए बताई हैं कि नबी के गुलामों की निगाह वहां तक है, नबी के गुलामों की निगाह वहां तक है। और याद रखो जहन्नम तक हम तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेंगे, कहिए इंशाल्लाह जहन्नम में पहुंचा के मलऊन को, फिर हम सुकून से बैठेंगे। आखिरी बात एक बड़े आलिम उनका इंतकाल हो गया, पंजाब में सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा रखा गया, इत्तेफाक से वहाँ आबादी, सारी आबादी में अक्सरियत कादियानियों की थी और किसान मजदूर तबका वो मुसलमान था। इन कमज़ोर तबकों ने उन आलिम से दरख्वास्त की कि आप जो है हमारे यहाँ कभी सीरतुल नबी का जलसा नहीं हुआ, इस दफ़ा आप सीरतुल नबी के जलसे में तशरीफ़ लाइए। तो उन्होंने तारीख दे दी, तारीख देने के बाद कुछ दिन बाद वो गांव वाले आए, उन्होंने कहा हम सीरतुल नबी का जलसा नहीं कर रहे। उन्हें क्या हो गया? कहने लगे कि असल में हमारे यहाँ जो जागीरदार हैं, जमींदार हैं, वो सब कादियानी हैं। उन्होंने कहा कि अगर यहाँ सीरतुल नबी का जलसा हुआ हम तुम्हारी टांगे तोड़ देंगे, तुम्हारी औरतों की इस्मत गरी करेंगे। तो उन्होंने वो आलिम फरमाए लगे अब तो जलसा होना है, बस तुम मुझे बता दो कि तुम्हारे इलाके का बदमाश कौन है। तो उन्हें बताया कि एक डाकू है, उसका नाम है नूरा डाकू, वो बदमाश है। उन्होंने कहा ठीक है मुझे ले चलो। नूरा डाकू के पास ले गए तो वो आलिम कहने लगे देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जलसा हो रहा है और सिर्फ जो स्टेज पे खड़े रहना है और एक दफ़ा ये कह देना है कि अगर किसी ने जलसे को ख़राब करने की कोशिश की या जलसे के बाद कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश की मैं सबकी टांगे तोड़ दूँगा, और ये हुजूर की नामूस का मामला है। तो नूरा डाकू ने कहा मैं गुनाहगार हूँ लेकिन नबी का गुलाम, मेरी जान भी हाजिर। तो उसने कहा ऐलान करो जलसा होगा। हजरत तशरीफ़ ले गए, नूरा डाकू डंडा लेके खड़ा रहा, पूरे शान के साथ जलसा मुनक़िद हुआ, मुकम्मल हुआ। मौलाना अपने घर आ गए और वक्त गुजर गया। कुछ अरसे बाद दरवाजे पे दस्तक हुई तो देखा एक सफ़ेद रीश अमामा बांधे हुए जुब्बा पहने हुए साफ दरवाजे पे खड़े और कहने के मौलवी मैं तुमसे मिलने आया हूँ। तो उन्हें कहा आप कौन? कहेंगे मैं नूरा डाकू हूँ, और आंखों से आंसू जारी। तो कहिए तुम्हें क्या हो गया? कहने लगे मौलाना तुमने मुझ पर एहसान किया। तुमने मुझे जो है हुजूर के नामूस की हिफाजत के लिए खड़ा किया, मैं जलसे भर खड़ा रहा, रात में सोया, आका ख्वाब में तशरीफ लाए और फरमाया नूरा तूने जो है मेरी नामूस की हिफाजत की है, मैंने अल्लाह से दरख्वास्त की है, अल्लाह ने तेरे गुनाह माफ कर दिए। कहेंगे उसके बाद से ना मेरे आंसू रुकते हैं ना मेरी दाढ़ी रुकती। तो क्या हम नूरा से भी गए गुजरे हो गए? मेरे अजीज दोस्तों याद रखो अपने बच्चों को कुरान जरूर पढ़ाओ, अपने बच्चों को। अब इसकी हिफाजत का रास्ता बता रहा हूं, ये मेटावर्स से हिफाजत कैसे होगी इस्तेमाल करना पड़ेगा, चाहो ना चाहो। जिस तरीके से क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड मजबूरी बन गया, जिस तरीके से आपको बता दूं करेंसी जो है ये कागज है, इसकी कोई हैसियत नहीं है, ये तो दुनिया ने इसको पैसा माना हुआ है, इसलिए पैसा बनना ये रद्दी है। आज ऐलान हो जाएगा इस कागज को हम करेंसी नहीं मानते, ये रद्दी हो जाएगी। वरना करेंसी तो असल सोना चांदी थी, उसको तब्दील किया गया, एक साजिश कहते हैं, लंबी कहानी है किस तरीके से वर्ल्ड बैंक बना, IMF बना, ये किसी मौके पे अर्ज करेंगे। तो अब आप ये समझ लीजिए कि ये करेंसी बनाई गई थी कि सोना आपने जमा करवा दिया उसके बदले में ये करेंसी है। अब ये अगर ऐलान हो गया कि पेपर करेंसी खत्म होकर डिजिटल करेंसी चलेगी, आपकी मजबूरी होगी इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अब बचाना कैसे है, इन खतरात से हमको बचना कैसे है, अपनी नस्लों को बचाना कैसे? तो याद रखिए सबसे पहले तो अपने बच्चों को कुरान की तालीम दीजिए, चाहे आपको 10,000 रुपए में कारी मिले, सस्ता सौदा है, अपने बच्चे को कुरान की तालीम दीजिए। दूसरा काम अपने बच्चों को 6 कलमे पढ़ाइए। तीसरा काम अपने बच्चों को अपने साथ मस्जिद लेके जाइए। मैं क़यामत तक की नस्ल को पैगाम दे रहा हूँ। हो सकता है अरबी का शायर कहता है कि यलूहुल ख़त्तु फ़ी क़िरताश इदारन व कातिबुहु रमीमुन फ़ी तुराबी, कि इंसान की तहरीर सदियों बाकी रहती है और उसका लिखने वाला मिट्टी हो जाता है। आज ये बातें मेरे बेटे रेहान ने सेफ की हैं, हो सकता है मैं ख़त्म हो जाऊँ और हर इंसान को जाना है, लेकिन ये बातें रह जाएंगी। मैं क़यामत तक की नस्ल के लिए ये पैगाम दे रहा हूँ कि अगर अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत करनी है, अपने बच्चों को ख़त्म नबूवत पे बाकी रखना है, अपने बच्चों को आशिक़ रसूल बनाना है। देखो आशिक़ रसूल ऐसे होते हैं कि फिर रसूलुल्लाह हर रात में उसकी ज़ियारत के लिए आते हैं। जब कायदे आजम मोहम्मद जिन्ना कहते हैं कि तुम जो है एक दफा कह दो कि मैंने गलती से कह दिया, उन्होंने कहा मैं कैसे कह दूं कि जबकि नबी की रोजाना मेरी ज़ियारत हो रही है।
तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, अपने बच्चों को अगर आशिक रसूल बनाना चाहते हो तो जरूर भी जरूर अपने बच्चों को 6 कलमे याद कराओ, अपने बच्चों को मस्जिद लेके आओ, अपने बच्चों को वुजू सिखाओ, अपने बच्चों को सीरतुल नबी पढ़ाओ, अपने बच्चों को खुलफा राशिदीन का तारुफ करवाओ, नबी की मोहब्बत पैदा करो, अपने बच्चों को उलमा से मिलाओ, उलमा की मजलिसों में लेके जाओ, दरसे कुरान में लेके जाओ, दावत तबलीग के मराकज में लेके जाओ, खानकाहों में लेके जाओ, अपने बच्चों को नेचर से करीब करो, क्योंकि अगला जो जमाना आ रहा है वो नेचर से दूर करेगा। ये मेटावर्स हरियाली है लेकिन हकीकत में हरियाली नहीं होगी, फिजा अच्छी होगी लेकिन हकीकत में फिजा नहीं, वो सारी ख्वाबों की दुनिया है, सपनों की दुनिया है। तो अपने बच्चों को बागात में लेके जाओ, अपने बच्चों को अल्लाह की कुदरत के मज़ाहिर दिखाओ, अपने बच्चों को हरमेल लेके जाओ, अपने बच्चों को रोजे अकदस में लेके जाओ, और ये कयामत तक के लिए करते रहो। भले तुमको मेटावर्स के अंदर जाना पड़े, मेटावर्स की दुनिया के अंदर, लेकिन ये समझ लेना अगर ईमान है तो सब कुछ है, अगर ईमान नहीं तो कुछ भी नहीं। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, ये एक दुख भरा पैगाम है, मैंने बहुत सारी चीज़ें शॉर्ट कर दी हैं जो इससे ज़्यादा खतरनाक, इससे ज़्यादा हैबतनाक, और ये मिंबर को जेब भी नहीं देती कि वो बातें मैं जो मिंबर पे बैठ के करूँ, बहुत ख़तरनाक बातें। मैं दो लफ्ज़ में इशारा कर देता हूँ कि इसके अंदर आज जुआ खेलने के लिए जुआ खाने में जाना पड़ता है, वहाँ पर जुआ खाने में जाने की जरूरत, बिस्तर पर लेटे लेटे जुआ होगा। यहाँ पर घोड़े की कीमत लगाने के लिए, जो रेस का घोड़ा होगा, कीमत लगाने के लिए आपको मैदान में जाना पड़ता है, वहाँ पर आपको बिस्तर पर लेटे लेटे जुआ खेलेंगे। यहाँ पर गुनाह करने के लिए किसी कौबा खाने में जाना पड़ता है, वहाँ गुनाह करने के लिए वो करैक्टर और सामने वाला करैक्टर वो गुनाह करेगा जिसको जहनी तौर पर लज्जत के तौर पर इस्तेमाल किया जाए। मेरे अजीज़ दोस्तों भाइयों, हर ज़माना ख़तरनाक है और उस खतरनाक से ख़तरनाक ज़माना आ रहा है। अपने बच्चों को अगर ईमान पर देखना चाहते हो, अपने बच्चों को अगर इस्लाम पर देखना चाहते हो, अपने बच्चों को अगर मोहम्मद का गुलाम देखना चाहते हो, तो मेरे बच्चों को ये सारे मेरे नबी की उम्मत है, इस उम्मत का गम अपने अंदर पैदा करो, अपने बच्चों की निगरानी करो, अपने बच्चों को देखो कि मोबाइल पे कौन कौन से साइट पे जा रहे हैं, क्या क्या चीज़ें विजिट कर रहे हैं। मोबाइल को जरूरत तक रखो, जरूरत से बढ़ने मत दो, वरना याद रखो ये बच्चा गोद में होगा लेकिन हमारा नहीं होगा। और आज ऐसा है, आज ऐसा है, एक इतना बड़ा तबका वजूद में आ चुका है जो सिर्फ वही बात समझता है जो साइबर उसको बता रहा है, इसके अलावा वो कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं, कुछ समझने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए। वो आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाक रिकॉर्डिंग हो गई। अल्लाह।